असलमैलिकम्ल वक् मेरा नाम सैफुल्ल मुबरक अहमद है मेरा तल्लु तिमाड अमंडी इंडोनेशिया से है मेरा सवाल ये है कि क्या सोने और सोने के जेवर के निसाब में कोई फ़र्क है जी ठीक है खासा इससे मिलते जुलते सवाल जो हैं जिकात के मतलब कुछ और भी हैं वो भी मैं चाहता हूँ एक दफ़ा पढ़ दूँ तो फिर आप ब्र करम बयान फरमाए सैद वक़ात साहब हैं शिकागो से उन्होंने ये ईमेल के ज़रिए भिजवाया वो कहते हैं कि अगर कोई ख़ातून है हाउस वाइफ़ है जिनकी और कोई इनकम नहीं लेकिन उनके पास कुछ जेबर है सोने का तो उनकी जो है लिए जकू़त का क्या तरीका होगा फुल जक़़त पे करेंगे या हाफ़ जक़़त पे करेंगे इसी तरह ये सवाल हमें ये इंडिया से किसी ने भेजा था कि इससे मिलता जुलता है अगर एक इंसान जिसके पास या उसकी बीवी के पास ज़कवा़त की शरह के मुताबिक सोना है मगर उसके पास कुछ सालों से कोई रोज़गार नहीं और कर्ज भी है सब कुछ कर्ज़ लेकर ही चल रहा है तो क्या उस इंसान पर ज़क़़़त फ़र्ज़ है क्या इस सूरत में उसे कर्ज़ लेकर ज़क़़त अदा करना चाहिए जी बात यह है कि जेवर की ज़क़़त पहले तो जो सैफ लम्हबारक साहब का जो इंडोनेशिया से फ़ोन है उस पर हम बात कर लेते हैं जेवर हो या सोना हो उसके निसाब में कोई फ़र्क नहीं है निसाब है अगर किसी के पास सोना जो है सोने का निसाब पचासी ग्राम है थोड़ी सी मैं ये भी वजाहत यहाँ पर कर दूँ कि मुख्तलिफ़ वक्तों में मुख्तलिफ निसाब रहे या मैार ज़र मुख्त रहे सोने का आँ हज़ूर सल्ला वम के अहद मुबारक से सोने का अलग हमें मिलता है अदी से चांदी का अलग नसाब मिलता है और चांदी का निसाब जो है वो पाँच सौ पचानवे ग्राम यानी फाइव हंड्रेड नाइन्टी फाइव ग्राम और सोने का निसाब जो है एट्टी फाइव ग्राम पचासी ग्राम और अगर तोलों में लें तो साढ़े बावन तोले जो है वो चांदी का निसाब है और सोने का निसाब जो है वो साढ़े सात तोले है अगर किसी के पास सोना जो है वो जिसमें प्योर सोना कहते हैं असल में शायद उनका जो इंडोनेशिया से सवाल है उनका शायद ये हो कि बाजू का जो जेवर बनता है तो उसमें सोने के साथ कुछ मिलावट डाली जाती है जेवर बनाने के लिए आ, ए, एक और मुझे याद पड़ता है कि उन्होंने जो ए, ये लिखा भी था कहीं कि बाज लोग सोने को एक सेविंग के तौर पे रखते हैं एक है कि जेवर के तौर पे एक अपनी जो है किसी बचत के, के तौर पे वो वो दोनों शक्लें जो है भी वो भी हो सकते उस हैं भी रस कर देता हूँ तो निसाब जो है वो तो है साढ़े सोने का निसाब की बात हो रही है वो है साढ़े सात तोले या पचासी ग्राम सोना अगर किसी के पास सोना जो है जो प्योर सोना है वो पचासी ग्राम है तो वो साहिब निसाब बन जाता है और उसको साल गुजरने पर उस पर उसकी ढाई फ़ीसद ज़क़़त बनती है ये है ऐसे सोने पर जो सेविंग के लिए रखा गया है वो जेवर की सूरत में रखा गया है वो सोने की बार की सूरत में रखा गया है या किसी भी सूरत में है वो अगर आप नियत ये है कि सेविंग के लिए है ताकि मुस्कबिल में काम आए तो उसके मतलब तो ये है कि उस पर लाजमी ज़क़़त दी जाएगी अदा की जाएगी और अगर कोई ज़ेवर ऐसा है जो पहनने के लिए है और उसे बायदा पहना जाता है और वो कभी कभी ज़रूरतमंद गरीब बहन भाइयों को अब बाप को या जो सहेलियाँ होती हैं जिनके पास अपना नहीं है ज़ेवर उनको पहनने के लिए वो दे दिया जाता है तो उसके मतलक फकहा का ये है कि उस पर ज़ुआत नहीं है क्योंकि वो ज़ुआ़़त अदा कर दी जाती है उस गोया ज़ुआत उसकी निकल गई किसी को देने से और तीसरा वो जेवर जो है तो जेवर के तौर पे लेकिन वो सिर्फ़ अपनी इस्तेमाल में रहता है और किसी को नहीं दिया जाता तो उसके मतलक भी ऑप्शन ऑप्शन है कि अगर आप देना चाहें तो बेहतर है और अगर आप देना ना चाहें तो कोई गुनाह नहीं है लेकिन इस बारे में हज़रत मसीह मऊदास्लाम जो हकम अदल हैं उनका फ़रमान ये है कि हमारे घर में तो जेवर की जो पहनने के लिए रखा जाता है जेवर उसको साल गुजरने पर उसकी ज़क़ात अदा कर दी जाती है और हज़रत सा ने फरमाया कि चूँकि फुकहा ने लिखा है कि उस पर ज़क़ात अदा करना बेहतर है तो ये तो सोने की बात होगी और उसके निसाब की अब रहा इस बात का ता, इस बात का ताल्लुक़ के बाद ने कहा कि किसी का सोर्स ऑफ इनकम कोई नहीं है सिर्फ़ उसके पास जेवर है अगर तो उसने सेविंग के लिए रखा हुआ है तो कर्ज़ लेने की ज़रूरत नहीं उसी में से उसका ढाई फ़ीसद सज... ज़क़ात अदा हो सकती है अगर उस पर साल गुजर गया है कर्ज़ लेने की ज़रूरत नहीं कर्ज़ लेने की शायद ये उनके जहन में आ रही है कि जेवर बेचना ना पड़े या जेवर चूंकि जेवर मौजूद है तो उसी में से ज़क़ात दी जा सकती है कर्ज लेने की ज़रूरत नहीं बाकी जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि वो अगर जेवर पहनने के लिए है और वो गरीब भी हैं और जेवर रखा हुआ और पहनते हैं तो फिर तो उसके मतलब मैंने पहले अर्ज़ कर दी कि उस ऑप्शनल है अगर वो दे दें तो बेहतर है और अगर ना दें तो कोई उसमें हर्ज की बात नहीं जी ठीक है खाजा जजाकला